तो हेलो दोस्तों, अभी हम चल रहे हैं अपना गाड़ी का एसी बनवाने के लिए। मेरा गाड़ी का एसी खराब हो गया, बहुत दिन से 3 महीना से खराब हो गया। अभी हम चल रहे हैं एसी बनवाने के लिए। चलिए आप सबको दिखाते हैं मैं कहाँ जा रहा हूँ। अभी यहाँ जद्दा में है, यहाँ से लमसम 30-40 किलोमीटर है सनैया, वहाँ पे बनता है। अभी मैं जा रहा हूँ वहीं पे अपना गाड़ी का एसी बनवाने के लिए। मेरा गाड़ी, तो चलिए चलते हैं, फिर चल के वहाँ मिलते हैं। तो दोस्तों अभी हम आए हैं एसी बनवाने के लिए। मेरा बस खड़ा है यहाँ पे, एसी बन रहा है। तो मेरा एसी खराब हो गया, 3 महीने से एसी खराब हो गया। तो मैं अपना एसी बनवाने आया हूँ यहाँ एक जद्दा में। इधर पता नहीं है कौन सा मार्केट है कौन सा नहीं। इधर पूरा डेंटिंग पेंटिंग का ही काम होता है, पूरा गाड़ियाँ बनता है।